सो हाय एवरीवन। आज के इस वीडियो में आपको रिज़ल्ट दिखाऊंगा अपने एक स्टूडेंट का जो कि प्रिपरेशन कर रहा है बॉम्बे हाई कोर्ट के लिए। कल उसने एक टेस्ट दिया टाइपिंग टॉपर्स वेबसाइट पे, तो मैं आपको रिज़ल्ट दिखाता हूँ। इसमें 400 वर्ड्स रिक्वायर्ड थे। उसने जो टाइप करे 400 वर्ड्स टाइप करे। टाइम उसने लिया है 8 मिनट्स एंड 41 सेकेंड्स। एक मिस स्पेलिंग हो चुकी है उसकी। ग्रॉस स्पीड आई है 46.07 वर्ड पर मिनट। टोटल की स्ट्रोक जो थे वो 2442 थे। एक्यूरेसी आई है 100%। क्वालिफाइंग मार्क्स है 10, आपको पता ही है अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो। करेक्ट वर्ड जो है वो 400 में से 399 करेक्ट हो चुकी है। टोटल एरर्स 1 हो चुकी है। नेट स्पीड आई है 45.95 और फाइनल मार्क्स उसके जो आए वो 20 में से 20 मार्क्स आ चुके हैं। मुझे लगता है कि अभी तक का सबसे बेस्ट, पूरे यूट्यूब पे देख लो या कोई भी ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में देख लो, सबसे बेस्ट रिज़ल्ट यही है। आप देख सकते हो रिज़ल्ट। तो आपको रिज़ल्ट कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना और मुझे अपने मार्क्स ज़रूर बताना कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं और आपकी कितनी एरर आ रही है, क्योंकि आपको पता है एक्यूरेसी मैटर्स अ लॉट इन योर एग्ज़ाम। सो थैंक यू सो मच।